इस वीडियो में आप क्या एक्सप्लेन करने वाले हैं? ये वीडियो कोई लेक्चर या एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं है। ये वीडियो है एक स्टोरी जो कि है निमोनिया एकेडमिक के टाइम की, कि आखिर कैसे लोगों ने निमोनिया को फेस किया, क्या क्या उनको प्रॉब्लम्स आई, डॉक्टर ने उसको कैसे डायग्नोसिस किया, कैसे उसका ट्रीटमेंट हुआ और आखिर कैसे उन्होंने पूरे गांव को निमोनिया से बचाया। तो ये है इस स्टोरी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये स्टोरी स्टार्ट होती है गांव से, जहां पर निमोनिया पूरी तरह फैला हुआ था। वहां पर जो लोग थे, जो 5 साल से नीचे के जो बच्चे थे और जो 65 से ऊपर के जो बुजुर्ग लोग थे, वो इस बीमारी से ज्यादा पीड़ित थे, क्योंकि उनका जो बॉडी होती है वो काफी कमजोर होती है इसके लिए। तो उनको ज्यादातर ये बीमारी हुई थी। वहां पर पूरी तरह ये फैला हुआ था, इतना फैला हुआ था कि वहां की जो एयर थी, जो सांस जिसमें लोग सांस ले रहे थे, जो हवा थी, वो भी पूरी तरह प्रदूषित हो चुकी थी। उसमें पूरी तरह वो जो कीटाणु थे निमोनिया कॉज करने वाले, वो पूरी तरह फैले हुए थे। मतलब जो भी सांस लेता और अगर उसकी बॉडी कमजोर होती तो वो निमोनिया का शिकार हो जाता। तो यहाँ पर एक बच्चा था जो कि काफी हफ्तों से, काफी दिनों से जो सर्दी जुकाम होता है उससे पीड़ित था। काफी दिनों से वो पीड़ित था। उसके जो पेरेंट्स थे उसका काफी ट्रीटमेंट करा रहे थे, लेकिन उसका कोई असर उनको नजर नहीं आ रहा था। एक दिन जब बच्चा खेल रहा था तो उस टाइम पे उसको अचानक से उल्टी होने लगी, वो वॉमिट करने लगा और उससे तेज बुखार होने लगा और उससे सांस लेने में दिक्कत हो रही थी। सांस उसको ढंग से आ नहीं पा रही थी, उसको शॉर्ट ब्रेथ हो चुकी थी उसकी। और जब वो खांस रहा था, बहुत तेज से खांस रहा था वो, तो उसके यहाँ चेस्ट पे दर्द हो रहा था, उसके चेस्ट में पेन हो रहा था। तो उसके जो पेरेंट्स थे वो घबरा गए और उसको इमीडिएटली हॉस्पिटल लेके गए। हॉस्पिटल में जाने के बाद जब डॉक्टर ने जब पेरेंट्स से पहले पूछा कि क्या पहले इससे कभी ये चीज हुई है, मतलब उसकी मेडिकल हिस्ट्री के बारे में पूछा कि क्या कभी ये इस तरह की सिचुएशन पहले हुई है इसी के साथ, तो पेरेंट्स ने बोला ऐसा पहले नहीं हुआ है। तो फिर डॉक्टर ने उसे स्टेथोस्कोप लगाकर उसके चेस्ट पर चेक किया कि जो लंग्स हैं उनकी आवाज को सुनी। लंग्स की आवाज सुनने के बाद डॉक्टर को कुछ चीजें सुनाई दी, कुछ बुलबुले फटने की आवाज, बबलिंग साउंड और क्रैकिंग साउंड, कुछ टूटने की आवाज यहाँ पर उनको सुनाई दी। तो उससे उन्होंने डायग्नोस किया कि ये निमोनिया हो सकता है। तो उन्होंने पेरेंट्स को कुछ टेस्ट कराने का बोला बच्चे के लिए कि आप ब्लड टेस्ट कराइए, इसका एक्सरे कराइए और स्पूटम टेस्ट करवाइए। ब्लड टेस्ट, एक्सरे और स्पूटम टेस्ट। स्पूटम टेस्ट क्या होता है? उन्होंने बोला कि जो स्पूटम टेस्ट है उसमें क्या होता है, जो लंग्स होते हैं उसके अंदर का जो पानी होता है उसका टेस्ट किया जाता है और उससे ऑर्गेनिज्म, जो भी उसमें जर्म्स है, जो भी कीटाणु है, उसका पता लगाया जाता है कि वो किस चीज का कीटाणु है। तो पेरेंट्स ने वो सारी जांचें करवाई। उसके बाद डॉक्टर के पास गए। अब डॉक्टर ने रिपोर्ट्स देखी और बोला कि ये जो बच्चा है आपका वो निमोनिया से पीड़ित है, निमोनिया से ग्रसित है। अब डॉक्टर ने क्या किया, डॉक्टर ने कुछ मेडिसिन रिकमेंड की। पहले तो उन्होंने रिपोर्ट पढ़ के कंफर्म कर लिया कि निमोनिया हो चुका है बच्चे को। उसके बाद डॉक्टर ने जो मेडिसिन लिखी वो कुछ इस तरह की थी। कुछ एंटीबायोटिक्स थी, वाइड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स, कि जो एंटीबायोटिक्स लगभग सभी बैक्टीरिया पे काम करे। उसके बाद उन्होंने कुछ कफ सिरप्स दिए ताकि वो जो कफ हो रहा था बच्चे को वो मिट जाए। कुछ वॉमिटिंग और जो सिर दर्द और बुखार की गोलियां थी कुछ वो दी, कुछ टैबलेट्स मेडिसिन उसकी भी थी। तो इसके बाद उन्होंने सलाह दी डॉक्टर ने पेरेंट्स को कि आप इसे जब तक ये ठीक ना हो जाए तब तक ज्यादा से ज्यादा रेस्ट दे, पानी इसको भरपूर पिलाएं और जब भी ये बाहर जाए तो इसे मास्क से या किसी कपड़े से अच्छे से कवर करके भेजें और बिल्कुल साफ सुथरा एनवायरनमेंट रखें, जिससे ये फैलने के लिए बच जाएगा। उसके बाद कुछ दिनों के बाद वो बच्चा पूरी तरह अच्छा हो गया, नॉर्मल वापस खेलने कूदने लगा। तो उसके पेरेंट्स ने ये डिसाइड किया कि जब हम अपने बेटे को ठीक कर सकते हैं तो पूरे गांव को भी हम यही सलाह दे सकते हैं। तो पूरे गांव में जहां पर भी लोग थे उन्होंने कुछ सभी जगह जाकर के बोला कि अगर आपको सर्दी जुकाम कुछ ज्यादा ही टाइम तक होता है
और वो नहीं मिट रहा है तो आपको डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए और गंदगी में नहीं रहना चाहिए। और ऐसी हवा जहाँ पर गंदगी से भरी हवा हो, जहाँ कचरे के पास हो, तो उस चीज को स्मेल नहीं करना चाहिए जिससे वो बैक्टीरिया आपके अंदर जाए और आपको बीमारी कॉज करे। तो यहाँ पर उस तरह से उन्होंने अपने पूरे गांव में ये जागरूकता फैलाई कि पूरे, अगर आपको कुछ दिन से ज्यादा ही ये कॉमन कोल्ड हो रहा है, मतलब सर्दी जुकाम हो रहा है, तो आपको डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए ताकि ये जो निमोनिया जैसी बड़ी बीमारी है वो आपको ज्यादा हार्म ना कर सके, ज्यादा आपको खतरा इससे हो ना सके और ज्यादा तकलीफें ना हो सके। तो इस तरह से उन्होंने पूरे गांव को निमोनिया से बचाया और अपना जो बेटा था उसे भी पूरे निमोनिया से बचाया। तो ये थी एक स्टोरी, निमोनिया एकेडमी। तो कैसी लगी ये स्टोरी? रियली इस स्टोरी ने मुझे निमोनिया के बारे में बहुत कुछ बताया। ऐसी भी कुछ चीजें बताई जो मुझे नहीं पता थी निमोनिया के बारे में, और मुझे इस स्टोरी को देखने के बाद काफी अच्छा फील हो रहा है। और अगर आपको भी ये स्टोरी अच्छी लगी हो और किसी तरह आपको हेल्प मिली हो या कुछ नॉलेज मिली हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। और अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियोस लेके आने वाला हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।